નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો પ્રસ્તુત છે ધોરણ આઠ હિન્દીના પાઠ ચાર કર્મયોગી લાલ બહાદુર શાસ્ત્રીના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયનો વિડીયો આ વિડીયોમાં આપણે સાચા કર્મયોગી લાલ બહાદુર શાસ્ત્રીજીના જીવન પર આધારિત આ પાઠના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયના દરેક પ્રશ્નોનું સરળ અને સજળ સોલ્યુશન જોઈશું પરીક્ષામાં સારા ગુણ મેળવવા માટે આ વિડીયો જરૂરથી જુઓ વિડીયોમાં बनिया रहे थी कोई प्रश्न रही न जाए तो चलो वीडियो शुरू करिए कथनों का आश्रय स्पष्ट कीजिए नंबर एक शास्त्र जी को निष्काम कर्मयोगी कहना अधिक उचित है तो आऊ शाम कह तो जवाब था इस कथन का आशय यह है कि शास्त्र जी का सारा जीवन कर्म में ही था वे उन लोगों में से नहीं थे जो भाग्य पर भरोसा करके बैठ जाते हैं वे अपने चिंतन और कर्म शक्ति पर विश्वास करते थे उनके लिए कर्म ही उनका ईश्वर था और वे फल के चिंता किए बिना केवल कर्म के प्रति समर्पित रहते थे इसी निष्काम भाव से कर्म करने के कारण उन्हें कर्मयोगी कहना पूर्णतः उचित है नंबर बे शास्त्र जी का व्यक्तित्व बापू के अधिक करीब था तो आउ शाम तो जवाब थसे इस कथन का अर्थ यह है कि लाल बहादुर शास्त्री का व्यक्तित्व और जीवन मूल्य महात्मा गांधी जी के आदर्शों के बहुत नजदीक थे गांधी जी की तरह शास्त्री जी भी सादा जीवन उच्च विचार में विश्वास रखते थे उनके जीवन में सादगी सेवा नैतिकता और ईमानदारी के वही गुण थे जो बापू के जीवन दर्शन में थे गांधी जी के प्रभाव से ही वे अपनी पढ़ाई छोड़कर स्वतंत्रता आंदोलन और समाज सेवा के कार्यों में शामिल होवे नंबर त्रन गांधी जी का संपूर्ण जीवन श्रम सेवा सादगी और समर्पण का अनुपम उदाहरण है जब से यह कथन शास्त्री जी के पूरे जीवन को सार रूप में प्रस्तुत करता है उन्होंने आजीवन श्रम यानी कि मेहनत को महत्व दिया देश और समाज की सेवा में खुद को लगाया उनके जीवन शैली हमेशा सादगी से भरी रही और वे हर काम के प्रति समर्पण का भाव रखते थे उनका जीवन इन चारों गुणों का एक ऐसा अद्वितीय मिश्रण है जो दूसरों के लिए प्रेरणा स्रोत है प्रश्न नंबर बे अगर महात्मा गांधी आपके स्वप्न में आए तो आप उनसे कौन कौन से प्रश्न पूछेंगे महात्मा गांधी क्या-क्या उत्तर देंगे सोचिए और बताइए तो विद्यार्थी मित्रों मैं अं के सवाल तैयार कर आ सवाल तेरी रीते वाची जजो અને તમારી નોટમાં લખી જજો પ્રશ્ન આઠ સે દસ પ્રશ્ન ઓર જવાબ હો તો અહીંયા આપણને રિયા અને સુનિલનો એક સંવાદ આપેલ છે અને આપણે તેને આગળ વધારી અને દસ પ્રશ્ન થાય તે રીતે આપણે કરવાનો છે દસ પ્રશ્ન અને દસ જવાબ અહીંયા જોઈએ તો બે પ્રશ્નો અને તેના જવાબ આપેલા છે તો આપણે નવા પ્રશ્નો બનાવીએ તો રિયા પૂછે છે કે ક્યા ગાંધીજી કેવલ ભારત મેં પ્રસિદ્ધ છે સુનિલ જણાવે છે નહીં નહીને દક્ષિણ આફ્રિકામાં ભી અન્યાય કે ખિલાફ લંબી લડાઈ लड़ी थी रिया पूछे उनके आश्रम का नाम क्या था सुनील जनावे उनके आश्रम का नाम साबरमती आश्रम था जो अहमदाबाद में स्थित है नवो प्रश्न रिया पूछे छे उन्होंने भारतीयों को कौन सा प्रसिद्ध नारा दिया था सुनील कहे छे उन्होंने करो या मरो करो या मरो का प्रसिद्ध नारा दिया था कहे छे क्या आप जानते हैं कि महात्मा गांधी की मृत्यु कब हुई थी सुनील जनावे छे हाँ उनकी मृत्यु तीस जनवरी 1948 को हुई थी रिया नव प्रश्न पूछे छे कि उनकी मृत्यु का कारण क्या था सुनील जनावे छे नाथुराम गोडसे ने उन्हें गोली मार दी थी नव प्रश्न पूछे छे गांधी जी की आत्मकथा का नाम क्या है सुनील जनावे के सत्य के प्रयोग छेलो प्रश्न पूछे छे गांधी जी के जन्मदिन को भारत में किस रूप में मनाया जाता है तो सुनील कहे छे इसे गांधी जयंती और विश्व स्तर पर अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित परिच्छेद को शुद्ध रूप से अनुलेखन कीजिए तो यहां आपने जो फक्रो अपेल छे जे पैराग्राफ अपेल छे ते सारा अक्षरे जो आने लिखवानो छे ईसु स्वाध्याय स्वाध्याय प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक शास्त्री जी ने देश की किस आकांक्षा को पूरा किया और कैसे जवाब थे शास्त्री जी ने पंडित नेहरू के निधन के बाद देश को एक मजबूत नेतृत्व देने की आकांक्षा को पूरा किया उन्होंने अपने निर्मल चरित्र और मजबूत संकल्प शक्ति से देश का नेतृत्व किया विशेष रूप से सन 1965 के युद्ध में सफल नेतृत्व देकर लोगों का विश्वास जीता नंबर बे लाल बहादुर शास्त्री पर गांधी जी के आदर्शों का क्या प्रभाव पड़ा गांधी जी के आदर्शों का उन पर गहरा प्रभाव पड़ा जिसके कारण वे अपनी पढ़ाई छोड़कर असहयोग आंदोलन में शामिल हुए उनके जीवन में सादगी ईमानदारी समाज सेवा और अछूतों के उद्धार का कार्य गांधी जी के विचारों से ही आया नंबर त्रन शास्त्री जी के संसदीय जीवन की शुरुआत कैसे हुई शास्त्री जी के कार्य के प्रति निष्ठा और अदम्य क्षमता के कारण उन्हें सन उन्नीस में उन्हें संयुक्त प्रांतीय व्यवस्थापिका सभा के लिए निर्वाचित किया गया यहीं से उनके संसदीय जीवन की शुरुआत हुई नंबर चार छात्रों के दीक्षांत समारोह में शास्त्री जी ने कौन से विचार व्यक्त किए जवाब उन्होंने छात्रों को याद दिलाया कि वे सबसे पहले देश के नागरिक हैं, उन्हें संविधान से मिले अधिकारों के साथ साथ अपने कर्तव्यों का भी पालन करना चाहिए उन्होंने निजी स्वतंत्रता का उपयोग समाज के हित में करने पर जोर दिया પ્રશ્ન નંબર બે રેખાંકિત શબ્દો કેટલાક શબ્દ નીચે લાઈન દોરેલી છે અને તેના અર્થ આપણે શોધી અને શબ્દકોશના ક્રમમાં લખવાના રહેશે તો ફકરામાં જે શબ્દ નીચે લાઇન દોરેલ હતી તે બધા જ શબ્દોના આપણે અહીંયા અર્થ શોધ્યા છે અને તેને આપણે શબ્દકોષના ક્રમમાં લખેલા છે જેમ કે નંબર એક સ્થાયી બીજું છે આધાર શિલા એટલે કે કા પથ્થર અને કહી શકાય કે મુખ્ય આધાર ત્રીજો શબ્દ છે ખાદ તો ઉપા બન પદાર્થ ચોથો શબ્દ છે પર નિક હોત નીકળે હો અથવા હો પાંચમો શબ્દ છે રીડ કી તો તેનો અર્થ છે મુખ્ય આધાર અથવા સહારા છઠો શબ્દ છે સૌરભ એટલે કે સુગંધ અથવા ખુશ્બુ सातमो शब्द है सभ्य अर्थ से शिष्ट अथवा संस्कारवान अथवा भला हम आप जीशु प्रश्न नंबर त्रन इस इकाई में से हम लाल बहादुर जी के जीवन में से कौन कौन से सदगुण ग्रहण कर सकते हैं तो आ पाठ जे लाल बहादुर शास्त्री जी નું જે જીવન ચરિત્ર આપવા માં આવ્યું છે પ્રસંગ આપવા માં આવ્યું છે તેમાંથી આપણે તેમના કયા કયા ગુણ ગ્રહણ કરી સકીશું તો તેનો જવાબ આપણે લખીશું હમ લાલ બહાદુર શાસ્ત્રીજી કે જીવન મેં સે નિમ્નલખિત સદ્ગુણ ગ્રહણ કર સકતે હે તો નંબર 1 કર્મ કે પ્રતિ નિષ્ઠા સાદા જીવન ઉચ્ચ વિચાર ઈમાનદારી ઓર કર્તવ્ય નિષ્ઠા સેવા ઓર સમર્પણ विनम्रता और दृढ़ संकल्प और आत्मनिर्भरता प्रश्न नंबर चार कहानी को आगे बढ़ाइए चीटी ने शेर का घमंड कैसे उतारा होगा एक था शेर उसे अपनी ताकत पर बड़ा घमंड था जंगल के प्राणियों ने उसको सबक सिखाने की बात सोची

락해져죠.